बुड्ढी मैं जा रहा हूँ कपड़े धुलने, ये ले छोटे रसगुल्ले। ठीक है बुड्ढी जा, लेकिन थोड़ा जल्दी आना, मुझे आज ब्यूटी पार्लर जाना है। ठीक है बुड्ढी बाय। ए बुड्ढी रुक, क्या है बाल्टी में? अरे कुछ भी तो नहीं, कपड़े हैं। अच्छा तेरा कोई भरोसा नहीं दिखा, पहले मैं अच्छे से बाल्टी को चेक करूंगी। हाँ मुझे पता था, तू अभी सुधरा नहीं। राजू ओके अंकल जा रहा हूँ। अंकल ने कहा था मेरे बेड को चुरा ले जाना, चलो बेड को उठा ले जाता हूँ। आंटी देख ना पाए, नहीं तो बहुत मारेंगी। चलो काम हो गया। यार कितना भारी है ये, लेकिन अंकल ने इसे चोरी करने के लिए क्यों कहा? चलो बेड को काट कर देखता हूँ। अरे वाह दारू, अब समझा। चल ठीक है बुड्ढी, अब मैं जा रहा हूँ। इसे